कितना बजेगा? भोरे हो जाए। एक आधा भोरे हो जाएगा। दो गाड़ी का काम हो रहा है, वो उधर है। तो हेलो गाइज, वेलकम टू माय ब्लॉग। मेरे ब्लॉग में आप लोग का स्वागत है। और हम लोग का तेल झड़ गया, देखिए इधर हम लोग का तेल झड़ गया है। और अभी हम लोग हैं जेल रेस्टोरेंट के बगल में। देखिए मेरा दोस्त जा रहा ढकेलते हुए। आए थे गाड़ी सर्विसिंग करवाने के लिए। देखिए तेलवे ख़त्म हो गया था, जा रहे लेके पैदल। आप पैदल जा ले रे गधा उतरी नहीं कल हंसता देखो। हाँ जा रहे हैं अभी गाड़ी सर्विसिंग करवाने के लिए। क्या भी करवाए नहीं 1 साल से, समझे 1 साल से करवाए नहीं है। कौन खड़ा? तो भैया खड़ा मार के। अभी देखिए हम लोग कहाँ पहुँचे यार, आयुष्मान होटल के पास पहुँचे। चल चल उन्हें कल घुसाना पहुँचिए के ना जी ना ठीक है। चल ना कभी गाड़ी बनवा लिए तेल में झाड़ गए की कर जा, गलत चीज थोड़ा कर लगाई तो गाड़ी जी लगा। चला चला तो ले अच्छा ले वीडियो बना। तू बोलते आएगा नहीं कि बोर कर देंगे। देखो गधा हो गया, दूसरा गधा। मेहनत कर रहा, मेहनत जारी है। मेहनत जारी। ठेला बना दिया ना, मेरा गाड़ी ठेला बन गया है अभी। लौड़ा कितना बड़ा बना है भैया? बड़ा हो दू बेइज्जती वाला बात हो गलो तो रही रहा तो बेइज्जती वाला बात कुछ देर और फिर पहुंच गया है मंजिल अपना। मेडिकल में ही चला है अपना ना। होटल और देखिए रहे पहचान जी तो रिपेयरिंग सेंटर में पहुंच गए दुकान। देखिए हम लोग का रहा दुकान यहीं पे, मेरा बाइक का सर्विसिंग हो। हाँ थक गई तो फिर से लेने काट के ना। और हमें लोग अभी राजगीर नए पेट्रोल पंप के सामने। ऐसे बाद में तो हुई थी कि गाड़ी और आज हम लोग का दिन भर यहीं पर कटेगा। दिन देखिए कैसा कटता है आज का दिन। हम लोग का यहीं में रहना पड़ेगा। सामने बोला सामने रह के काम करवा लेना, बढ़िया से काम हो जाएगा। तो हम बोले ठीक है सामने रह के काम करवा लेंगे। और वही बढ़िया से काम करवाएंगे सामने रह के। वो जो खड़ा है वो ठो लगा हुआ, दोनों मिस्त्री वही दोनों। मेरा दोस्त है एक तो है, पहले भी करवाए उससे काम। देखिए ये वाला दुकान का नाम क्या चीज़ है?
देखिए दुकान का नाम बिहारी मिस्त्री सर्विस सेंटर। ब्लॉग में बने रहिएगा, देखिए दिन आज हम लोग का कैसा करता है। अरे चल तो हेलो गाइस, हम लोग आए थे लिट्टी खाने के लिए। देखिए खा रहा मेरा दोस्त अभी स्टेशन के बगल में, तो लिट्टी वाले अंकल है और हम भी खा नहीं रहे। तो गाड़ी का काम हो रहा है अभी गाड़ी का काम हो रहा है। हम लोग आए थे लिट्टी खाने के लिए, भूख लगा हुआ था। कैसा लग रहा है लिट्टिया? मस्त लग रहा ना लिट्टिया दबा दो। मेरा लिट्टी याद किया, हम खा लिए हैं तब वीडियो स्टार्ट कर रहे हैं। बताइए देखो ना लिट्टिया। ये हुआ स्टेशन के सामने, जस्ट स्टेशन के सामने हुआ। देखो सब्जी दो, अब आ गई है लिट्टी। सब्जियाँ नहीं दे दो। अब खाएंगे लिट्टी और जाएंगे बाइक को देखने के लिए कैसा काम हो रहा है मेरा। तो हेलो गाइज, अभी हो चुका है शाम। देखते इधर शाम हो रहा धीरे धीरे, 4 बजने वाला है। अभी तक गाड़ी नहीं बना है, अभी काम हो ही रहा है। लगता है रात हो जाएगा ना। कितना बजेगा? भोरे हो जाएगा। एक आधा भोरे हो जाएगा। 2 गाड़ी का काम हो रहा है। वो उधर है लूना, एक तो इधर है। कितना बजे काम होगा देखिए इधर। हम नए पेट्रोल पंप के पास है, राजगीर नए पेट्रोल पंप के पास। उधर सामने स्टेशन है। सांझ होइए जी तो लगा देखिए दो मिस्त्री लगा रहता है, पर भी काम नहीं हो रहा था। देखिए इंजन खुला हुआ है, अभी कसा रहा धीरे धीरे। ये वाला पूरा खुल गया था, देखिए इससे ऊपर से लेके नीचे तक, यहाँ तक खुला था पूरा, हट गया। अभी सेट हो रहा है धीरे धीरे। बिहारी मिस्त्री सेंटर, और ये नीचे लिखा है साधु मिस्त्री सर्विस सेंटर। और सामने आयुष्मान होटल, सामने और कसारा धीरे धीरे देखिए, धीरे धीरे कसा रहा है। तो बहुत काम बाकी है इसका भी। टायर अथी चैनल पॉकेट लगेगा, खुला हुआ चेंज होगा, ग्रीसिंग होगा, अभी सर्विसिंग होगा, अभी बहुत काम है धैर्य। बाकी जो छोटा छोटा सामान लगना वो लगेगा अभी। हम लोग का लगभग रात हो जाएगा। हाँ रात हो ही जाएगा लगभग। देखिए बुढ़वा। तो फाइनली गाइस हम लोग का गाड़ी बन चुका है। देखिए इधर या बन के रेडी हो गया, अभी बनवे किया और रात हो गया ढेर, बहुत ज़्यादा रात हो गया।
7 बजने वाला है और अभी काम हुआ है। देखिए मेरा दोस्त बैठा हुआ है। अब बिल बनेगा, कितना का बिल हुआ। टाइमिंग चेक। अब हम लोग बिल भर के जाएंगे घर। भूख तो लग गई। भूख भी लग रही, दिन भर तेजी। आपकी बल्ब से टाइमिंग चेक करना। सुलेशन